पावर ऑन ऑफ स्विच कभी ख़राब नहीं होती, बल्कि इसके अंदर के पॉइंट में कार्बन आ जाने की वजह से ये डेड हो जाती है। इसको रिपेयर किया जा सकता है। इसमें कंटिन्यूटी बीप नहीं दे रहा है। चलो इसको खोलकर देखते हैं। देखो अब ये खुल चुका है। इसके अंदर की पॉइंट को क्लीन कर लेंगे, जिससे इसका कार्बन साफ हो जाए और ये आपस में कनेक्ट हो सके। इसे अच्छी तरह क्लीन करना है दोस्तों। इसके दोनों टर्मिनल को अच्छी तरह साफ करना है। अब इसको थिनर से क्लीन करके फिर इसे फिट करेंगे। जिससे इसका सारा कार्बन निकल जाए। दोनों पॉइंट को अच्छी तरह से क्लीन करना है।
फिर फिट करके दोनों पॉइंट के को मिलाकर स्क्रू कस देना है। दोस्तों इसे रिपेयर करना बहुत ही आसान है। अब यह रिपेयर हो चुकी है। अब इसे एक बार चेक करके दिखा रहा हूँ आप लोगों को। देखो दोस्तों, ये कंटिन्यू बीप दे रहा है। अब ये अच्छी तरह से रिपेयर हो चुका है।